राधे राधे। थैंक यू। मैं सक्सेस भी हो जाऊँ, ये भी प्रार्थना करिए प्लीज़ ब्रिजेश जी, ये बहुत बड़ी प्रार्थना है। अमर रहने के लिए कोई नहीं आया है इस पृथ्वी पे, लेकिन हाँ सक्सेस होने के लिए ज़रूर आया है, और जो कि सब कोई होते नहीं हैं। मेरा इच्छा है जो मैं यूट्यूब में बहुत सक्सेस हूँ, बहुत आगे बढ़ूँ।